नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर। दोस्तों, अगर आप भी परेशान रहते हैं खांसी से, चाहे वो कफ वाली हो अथवा सूखी हो या किसी एलर्जिक टाइप से हो या पोल्यूशन की वजह से हुई हो, तो उसका मैं आपको एक बहुत ही अच्छा और असरकारक नुस्खा बताने वाला हूं। तो देखते हैं इस वीडियो में। दोस्तों, आपके सामने ये वैद्यनाथ कंपनी का सितोपलाद चूर्ण है, जिसको हम इसमें प्रयोग करेंगे। तो सबसे पहले आपको इसको बाज़ार से ख़रीद लेना है। उसके साथ में आपको एक शहद खरीदना होगा। तो आपने एक शहद की शीशी भी खरीद लेनी है। आप जिस ब्रांड को पसंद करते हैं आप उसका इस्तेमाल इसमें कर सकते हैं, क्योंकि इसको ये जो दवा आप खाएंगे उसको इसी में मिला करके खाना है। दोस्तों, दवा बनाने के लिए सबसे पहले हमें आधा चम्मच सितोपलाद चूर्ण लेना है और उसमें से उसका 2 गुना यानी कि 1 चम्मच हमें शहद मिलाना होगा। तो हम निकाल लेते हैं। ये मैंने आधा चम्मच निकाल लिया दोस्तों। उसके बाद हमें 1 चम्मच शहद निकालना है। और इसको हमने मैश करना है, यानी कि मिलाना है। दोस्तों, जब ये पूरी तरह से अच्छे से बढ़िया मैश हो जाता है तब इसको हमने इस्तेमाल करना है। दोस्तों, अब ये प्रयोग करने के लिए बिल्कुल तैयार है, लेकिन दोस्तों अब इसको आपको प्रयोग विधि में अलग अलग बताऊंगा। सबसे पहले अगर आपको सूखी खांसी आती है, आपकी पसलियों में दर्द होता है खांसी की वजह से और आप बहुत ही परेशान रहते हैं, रात को सो नहीं पाते हैं, तो और साथ में अगर आपको किसी पॉल्यूशन वगैरह की वजह से खांसी खूब आ रही है, यानी कि आपको सूखी खांसी आ रही, तो आपको कैसे प्रयोग करना है। तो आपको प्रयोग करने के लिए खाना खाने के बाद, एक बार और सुन लीजिएगा, इसको आपने प्रयोग करना है खाना खाने के बाद और दिन में 2 बार प्रयोग करें। उसके बाद आपको इसमें ध्यान क्या रखना है? ध्यान ये रखना है कि सूखी खांसी में आपको खट्टे पदार्थों का सेवन नहीं करना है, जैसे कि संतरा, मौसमी, या फिर आपका खट्टे में जो आता है दही वगैरह हुआ, तो इसका आप प्रयोग ना करें, नहीं तो आपको फ़ायदा नहीं होगा। फिर आप ये कहेंगे कि आपने बताया और मुझे फ़ायदा नहीं हुआ है। तो दोस्तों, ये बिल्कुल आजमाया हुआ तरीका है, जिसे मैंने खुद आजमाया है, जो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। दोस्तों, इसके इस्तेमाल करने से आपको फ़ायदा अवश्य होगा। साथ में दोस्तों, यदि आपके घर में घी है अथवा आप बाज़ार से घी ले लीजिए देसी, और उसका भी इस्तेमाल करें। आमतौर पर डॉक्टर आपको ये नहीं बताते कि खांसी में घी खाना है, लेकिन उस खांसी के लिए जो कि कफ में आपको परेशानी करती है, उसके लिए वो मना करते हैं। लेकिन ये सूखी खांसी है जो कि आपके गले के अंदर खरांश सी हो जाती है, जिसकी वजह से आपको खांसी बार बार आती है और परेशान हो जाते हैं, आपकी पसलियों में दर्द होने लगता है। तो इसके लिए आपको घी भी खाना है और कम से कम आप 2-3 चम्मच ज़रूर खाएं, सुबह शाम दोपहर। और इसको आपको खाने के लिए आप जिस सब्जी का प्रयोग कर रहे हैं या दाल का प्रयोग कर रहे हैं, जो भी चीज़ खा रहे हैं उसमें मिला करके अच्छे से खाइएगा, ताकि वो जा करके अंदर राहत आपको पहुंचाएगी और आपको खराश की वजह से जो खांसी आ रही है उसमें आपको लाभ मिलेगा। और ये प्रक्रिया आप तकरीबन 1 सप्ताह तक अवश्य करें, इससे आपको 100% लाभ मिलेगा। और कोई क्वेश्चन या आपको सुझाव या फिर आपका कोई प्रश्न है तो कृपया कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दें। दूसरा तरीका मैं बता रहा हूँ, उस खांसी में आपको इस्तेमाल करना है जिसमें कि आपको
गीली खांसी यानी कि आपको कफ आ रहा है, तो उसमें आपको क्या करना है, तो आपको ऐसे ही बना लेना है। बनाने के बाद आपको इसको इस्तेमाल करने के लिए खाने से पहले उसको खाना है। तो याद ये चीज़ रखिएगा कि इसको खाने से पहले खाना है और दिन में 2 बार ही प्रयोग करना है। खाने में आपको इस खांसी में यानी कि बलगम वाली खांसी में आपको जो घी है वो चीज नहीं खाना, यानी कि चिकनी चीज़ों का प्रयोग नहीं करना है, तभी आपको लाभ मिलेगा। तो ये चीज़ आप गौर करके हमेशा याद रखें और इसका प्रयोग करें, आपको 100% लाभ मिलेगा। और दोस्तों अगर ये पसंद आता है वीडियो तो कृपया इसे लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा कि क्या आपको लाभ मिला है। अगर कोई आपका समस्या है, कोई सुझाव है तो कृपया आप हमारे कमेंट बॉक्स में जा कर के कमेंट कर सकते हैं और पूछ सकते हैं। हमारे चैनल से जुड़ने के लिए कृपया दोस्तों नीचे जो सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है उसको दबा दीजिए, उस पर जो बेल की निशान बनकर आती है उसको भी दबा दीजिए, ताकि आपको नोटिफिकेशन हमारे द्वारा डाले गए वीडियो का सबसे पहले मिले और उसे आप वॉच कर पाएँ। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद। स्वैग से करेंगे सबका स्वागत, Y'all ready to bring the स्वैग से करेंगे सबका स्वागत।